आज मैं बहुत ही कम प्याज में न्यू ईयर स्पेशल चिकन बनाऊंगी, वो भी बिल्कुल ही नए तरीके से। तो चलिए चिकन बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर पैन को गरम कर लिए हैं। अब इसमें 1 बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें तेज पत्ता डालेंगे, जीरा आधा चम्मच, थोड़ी सी दालचीनी, 2 बड़ी इलायची को तोड़ लिए हैं। अब इसमें डाल देंगे 2 सूखी लाल मिर्च। कुछ सेकंड सभी को इसी तरह भून लेंगे। जीरा का कलर हल्का चेंज हो चुका है। अब इसमें मीडियम साइज 3 से 4 कटे हुए प्याज डालेंगे। मीडियम फ्लेम पे 2 से 3 मिनट प्याज को इसी तरह चलाते हुए भूनेंगे जब तक प्याज हल्का सॉफ्ट हो रहा है। इधर हम लोग कुछ सामग्री को देख लेते हैं। यहाँ पर 1 केजी चिकन लिए हैं। इसे अच्छी तरह धो लिए हैं। 4 से 5 टमाटर को पीस कर पेस्ट बना लिए हैं। प्याज हल्का सॉफ्ट हो चुका है। अब फ्लेम को लो करके इसमें चिकन डालेंगे। चिकन को इसमें डाल दिए हैं। अब इसमें 3 छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। इसे कुछ सेकंड इसी तरह भूनेंगे। अदरक लहसुन का कच्चापन जाने तक फ्लेम को मीडियम कर देंगे। अदरक लहसुन का कच्चापन जा चुका है। अब इसमें सभी मसाला डालेंगे। हल्दी पाउडर 1 चम्मच, धनिया पाउडर 2 चम्मच, जीरा और काली मिर्च का पाउडर 1/2 चम्मच, तीखी लाल मिर्च पाउडर 1/2 चम्मच, चिकन मसाला 1 चम्मच, कलर के लिए काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर 1 चम्मच। सभी मसाला को अच्छी तरह मिला लेंगे। मसाला को अच्छी तरह मिला लिए हैं। 1 मिनट इसे इसी तरह चलाते हुए भूनेंगे। एक मिनट इसे भून लिए हैं। मसाला हल्का भुना चुका है। अब इसमें टमाटर का पेस्ट डालेंगे जो पीस कर रख लिए थे। टमाटर पेस्ट को अच्छी तरह मिला लेंगे। टमाटर पेस्ट को अच्छी तरह मिला लिए हैं। अब इसमें नमक डालेंगे 1 चम्मच, या फिर आप अपना टेस्ट के हिसाब से नमक डाल सकते हैं। गरम मसाला 1/2 चम्मच। इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। गरम मसाला और नमक को अच्छी तरह मिला लिए हैं। इसे इसी तरह चलाते हुए 3 से 4 मिनट भूनेंगे। फ्लेम को तेज कर देंगे।
4 मिनट इसे भून लिए हैं। सभी कुछ अच्छी तरह भुना चुका है। तो अब इसमें पानी डालेंगे 1 गिलास। वैसे आप अपना ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल सकते हैं। पानी डालकर इसे अच्छी तरह मिला लिए हैं। अब इसे ढककर 5 से 6 मिनट पकाएंगे। छः मिनट इसे ढककर पका लिए हैं। चिकन अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब इसमें थोड़ी सी हरी धनिया पत्ती डालकर मिला लेंगे। हरी धनिया पत्ती को अच्छी तरह मिला लिए हैं। अब गैस को बंद करके इसे सर्व कर लेंगे। ये चिकन की रेसिपी आप अपने घर में एक बार ट्राई जरूर करें। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर ले ताकि मेरे आने वाले सारे नई रेसिपी का वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।